हाय दोस्तों, स्वागत है रंजीत पैनल पॉइंट जलंधर में। आज का वीडियो जो है वो नो साउंड सोनी का जो 49 वाला टीवी आता है, मॉडल मेंशन कर दिया मैंने साथ में, आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। ये आपके सामने टीवी चल रहा है, आवाज़ नहीं आ रही है, तो मैंने काफ़ी जोर लगाया था इस पर। ये मदरबोर्ड है, हेडफोन वगैरह की मैंने साउंड चेक की थी, नहीं आ रही। तो फॉल्ट इसके जो मिला साउंड आईसी के पास में मिला, आगे आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। ये वाला जो रेजिस्टेंस है ओके था, और आईसी के ऊपर ना एक ग्लू लगी होती है वाइट कलर की, इसके नीचे 4 रेजिस्टेंस लगी होती हैं। तो वो जो 4 रेजिस्टेंस लगी होती हैं उसकी वजह से ये प्रॉब्लम है। कोई ओपन हो जाए तो ये प्रॉब्लम आती है। आगे आपको चेंज करके भी दिखा देंगे और चेंज की हुई भी दिखाएंगे आपको नज़र आ रही होगी 2 नंबर रेजिस्टेंस है। तो यही कहेंगे, इसी तरह सपोर्ट बना के रखो। थैंक यू सो मच, कीप सपोर्टिंग मी।